हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्किलबी। सो आप सभी के लिए स्किलबी एक और न्यू जॉब पोस्टिंग की अपडेट लेकर के आया है। ऑटो कार मैकेनिक पद के लिए वैकेंसीज रखी गई हैं। आर्टेक्स ऑटो रिपेयरिंग वर्कशॉप कंपनी की तरफ से वैकेंसीज हैं। 1300 से 1800 दिरहम आपको सैलरी दी जाएगी एंड टोटल एक पद पर यह ओपनिंग्स रखी गई है। सो 4 से 10 साल का एक्सपीरियंस आपके पास में होना चाहिए। शारजा आपकी जॉब लोकेशन रहेगी। यूएई में आपको जॉब प्रोवाइड की जाएगी। एनी जेंडर मेल एंड फीमेल बहुत कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं एंड इंडिया नेशनलिटी वाले कैंडिडेट इस पद के लिए अप्लाई कर पाएंगे। सो बात कर लें हम जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में, तो ऑटो एसी टेक्नीशियन पद के लिए वैकेंसीज हैं एंड वैलिड वीजा होल्डर्स कैंडिडेट को फर्स्ट प्रायोरिटी दी जाएगी। सो इंटरेस्टेड कैंडिडेट अगर आपका प्रोफाइल इस भर्ती से मैच करता है तो आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट एचआर बटन पर क्लिक करके इस भर्ती से संबंधित पूरी इन्फॉर्मेशन डायरेक्ट कंपनी के एचआर से ले सकते हैं एंड आप अपना इंटरव्यू फिक्स कर सकते हैं। सो अगर आपका प्रोफाइल इस भर्ती से मैच करता है तो आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट एचआर बटन पर क्लिक करके इस भर्ती से संबंधित पूरी इन्फॉर्मेशन डायरेक्ट कंपनी के एचआर से ले सकते हैं एंड आप अपना इंटरव्यू फिक्स कर सकते हैं। सो अगर आपका प्रोफाइल इस भर्ती से मैच करता है तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई जरूर करें। अच्छी खासी सैलरी एंड ऑल अदर बेनिफिट्स आपको कंपनी की तरफ से प्रोवाइड किए जाएंगे।